पे है और इसका अभी हम लोग जा रहे हैं पीपीएम करने के लिए। और इधर सबसे पहले पावर बंद करेंगे। ये देखिए, सबसे पहले पावर बंद कर दिए। उसके बाद अभी ओपन करेंगे। अभी चेक करेंगे और इधर मोटर है। मोटर है और इधर है ये फिल्टर है। और इधर ड्रेन है।